तो दोस्तों ये कछुआ सड़क क्रॉस कर रहा होता है। निखिल तभी आगे से ट्रक आ जाता है और वह उस कछुए को टक्कर मारकर चला जाता है। तभी उस कछुए का दोस्त खरगोश आता है और उस कछुए को सहलाकर चाटकर अपनी पीठ पर उठाकर उधर से अपने घर को ले जाता है और फिर उसे घर ले जाकर उसकी अच्छे से पट्टी और दवाई भी कर देता है और फिर उसे ले जाकर समुद्र के किनारे एक आग बार कर उधर ही सुला देता है। फिर सुबह होते ही उसे समुद्र में छोड़ देता है और कछुआ भी समुद्र में चला जाता है। निखिल तभी मौसम खराब होने के कारण बहुत ही ज्यादा बारिश होने लगती है और फिर ज्यादा बारिश होने के कारण बाढ़ भी आ जाती है। तभी खरगोश एक बोतल के सहारे पानी के ऊपर तैर रहा होता है। तभी उस खरगोश के दोस्त की माँ आकर खरगोश को बचा लेती है और उसे सूखे में छोड़ देती है। तभी उस खरगोश का दोस्त कछुआ भी आता है जिसे उसने बचाया था। तभी दोनों मिलकर